الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين حضرات محترم ان آیات میں بنی اسرائیل کی بے اعتدالیوں کا تذکرہ ہو رہا ہے. آغاز میں اللہ نے انہیں اپنی نعمتوں کو یاد دلایا, پھر اللہ کی نعمتوں پہ جو جو کفر انہوں نے کیا ان کے تذکرے ہو رہے ہیں. آج جو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ان کے اندر بھی اللہ رب العزت بنی اسرائیل کی کچھ خباستوں کا تذکرہ کر رہے ہیں. ان میں اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ, جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی, وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ, اور اس کے بعد پے در پے رسولوں کو بھیجا. آپ دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہی ہارون علیہ السلام کو نبی بنایا, اور پھر ذوی الکفل جو تھے انہیں نبی بنایا, ذنون الیاس علیہ السلام کو, داود علیہ السلام کو, سلیمان علیہ السلام کو, الہذا القیاس, اتنے نام قرآن کریم کے اندر آتے ہیں اور بہت سے نام نہیں بھی ہیں. بے شمار نبی اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کے بعد بھیجے جو تورات کی تعلیمات انہیں دیتے رہے, اور یہ ہمیشہ ہی کیا کرتے رہے ان باتوں کا تذکرہ اللہ فرما رہے ہیں. یہاں تک کہ بنی اسرائیل کے آخری نبی جو تھے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے. اللہ فرماتے ہیں وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ, ہم نے عیسیٰ بن مریم کو بڑے واضح دلائل دیے. ان کی اپنی ذات ہی ایک بہت بڑی دلیل تھی اللہ کی طرف سے کہ اللہ نے بغیر باپ کے انہیں پیدا کیا. انہوں نے اللہ کی اس دلیل کو ماننے کے بجائے آپ کے متعلق ایسے رقیق اور غلیظ باتیں کہیں کہ العیاذ باللہ کوئی عام انسان کے متعلق بھی نہیں سوچ سکتا. ان کی پاکیزگی اور طہارت کی قسمیں اللہ قرآن میں اٹھائی ہیں کہ مریم علیہ السلام ومریم ابنت عمران التي احسنت فرجها, اور وہ بڑی ہی پاکیزہ تھی, اس نے کبھی کوئی ایسا غلط کام نہیں کیا تھا جس کی پاکیزگی کی اللہ جو ہے گواہی دیتا ہے اس کے متعلق کوئی الزام لگائے تو اسے اپنے دماغ کا علاج کروانا چاہیے کہ اللہ رب العزت سے بہتر کوئی کسی انسان کو نہیں جانتا. تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے عیسیٰ بن مریم کو واضح دلائل دیے. ان کے دلائل کیا تھے؟ نبوت ملنے کے بعد
ये अगर कोड़े इंसान को हाथ लगाते कहते कि तुम अल्लाह के हुक्म से दुरुस्त हो जा, वो दुरुस्त हो जाता। फलवैरी का मरीज जो आज भी एक लाइलाज चीज समझी जाती है, आप उस पर हाथ फेर के कहते कि अल्लाह के हुक्म से ठीक हो जा, वो ठीक हो जाता। हत्ता कि आप हाथ से मिट्टी का एक परिंदा बनाते, उस पर फूंक मारते कि अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा, वो जिंदा हो जाता। इसी तरह कोड का मरज, उस पर भी आप, यानी ये ऐसी चीजें थी जो उस जमाने में इंसान इन्हें समझता था कि ये ला इलाज है, इनका हल ही कोई नहीं। अल्लाह ने मूसा ईसा अलैहिस्सलाम को ये मोजज़ात अता किए कि उन्होंने उन्हें सब कुछ दिखाया। ये इसके बावजूद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, वअय्यदनाहु बिरूहिल कुदुस, हमने ईसा अलैहिस्सलाम की रूहुल कुदस के साथ मदद की, यानी जिब्रील उनकी मदद के लिए हर वक्त रहते थे। अफकुल्लमा जाकुम रसूलुम बिमा ला तहवा अनफुसुकुम इस्तकबरतुम, जब भी तुम्हारे पास कोई रसूल आया, उन्होंने कोई अल्लाह का हुक्म ऐसा बताया जो तुम्हारी ख्वाहिश के खिलाफ था, तो तुमने हमेशा तकब्बर किया। फफरीकन कज़्ज़बतुम व फरीकन तक्तुलून, एक तो फरीक तुम में से ऐसा था जो जुठलाता कि हम तुम्हारी बात ही नहीं मानते, और एक ऐसा बदबख्त ग्रोह था जो नबियों को कत्ल तक कर देता था। यहया अलैहिस्सलाम को कत्ल किया गया, और इसी तरह इनके बकौल, इनके जहन के मुताबिक तो इन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पे चढ़ा दिया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि मैं उनका हम शक्ल उनके सामने कर दिया, और ईसा अलैहिस्सलाम को महफूज आसमानों पे उठा लिया गया, और क़यामत से पहले ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा आके अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे, शादी करेंगे, उनके यहाँ औलाद होगी, और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती की हैसियत से ज़िंदगी जिएंगे, और दज्जाल को कत्ल करेंगे, और दुनिया में एक दफ़ा सारे चारों तरफ इस्लाम ही इस्लाम फैल जाएगा। वो अपने हाथ से सलीब को तोड़ेंगे और खिंजीर को कत्ल कर देंगे। ये दोनों निशानात हैं ईसाईयत के। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुद ही इन दोनों चीज़ों को ख़त्म कर देंगे, और सारी दुनिया के लोग अल्लाह की तौफीक से मुसलमान हो जाएंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, हमने मदद की ईसा अलैहिस्सलाम की रूहुल कुदस से। अफकुल्लमा जाकुम रसूलन, जब भी तुम्हारे पास कोई रसूल आया, बिमा ला तहवा अनफुसुकुम, उसके अहकामात उनकी बातें अगर तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक न हुई, इस तकबर तुमने तकबर किया, फफरीकन कज़्ज़ब तुम व फरीकन तक्तुलून, एक फरीक तुम में से वो था जो जुटलाता था, और एक फरीक उन्हें कत्ल कर देता था। और ये बात याद रखें, दुनिया में बदतरीन कातल वो है जिसने किसी नबी को कत्ल किया है, और दुनिया का बदतरीन मकतूल वो है जिसके जो किसी नबी के हाथों कत्ल हुआ है। तो ये बात याद रखें कि ये अंबिया, अल्लाह ने इन्हें सबसे ज़्यादा इज्जत और शरफ अता किया है। अंबिया को सिर्फ ज़हनी अज़ियत देनी, ये अल्लाह और उसके रसूल की लानत का सबब बनता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान अज़ीज़ के अंदर सूरत अहज़ाब में वाज़ेह तौर पर यह बात इरशाद फरमाई कि कभी भी अपने नबी को अज़ियत ना देना। जो नबी को अज़ियत देगा, दुनिया और आखरत में अल्लाह की लानत उस पर बरसेगी। तो सिर्फ बात से अज़ियत देना नबी को, ये इतना बड़ा अजीम गुनाह है। तो अगर कोई नबी को कत्ल कर दे या तकलीफ पहुंचाए, उस जैसा बदबख्त और बदनसीब कौन होगा? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, ये सारी बातें समझने के बावजूद वो कहते थे, वकालू कुलूबना गुल्फ, हमारे दिल गुलाफों के अंदर हैं, तुम्हारी बात हमारी समझ में नहीं आती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इनके सामने कुरान पढ़ते, ये सारी बातें बताते, तो कहते, वकालू कुलूबना गुल्फ, हमारे दिल पर्दे के अंदर हैं, हमें तुम्हारी बातों की कोई समझ नहीं आती। अल्लाह फरमाते हैं, नहीं, बल लअनहुमुल्लाहु बिकुफ्रिहिम,
ये नहीं कि इन्हें समझ नहीं आती, बल्कि इनके कुफर के सबब अल्लाह ने इसमें लानत डाल दी है। फ़कलीलम मा युमिनून, बहुत कम है जो इनमें ईमान लाते हैं। और आप देख लें, ईसाई बहुत ज़्यादा मुसलमान हो जाते हैं, लेकिन यहूदियों में शायद खाल खाल कोई इंसान मुसलमान हो। ये बदबख्त समझने के बावजूद और सब कुछ मालूम होने के बावजूद ये इस्लाम को कबूल नहीं करते। अल्लाह ऐसी बदनसीबी से हम सब को महफूज रखे। अल्लाह फरमाते हैं, वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाही, जब भी उनके पास अल्लाह की तरफ से कोई किताब आती है, मुसद्दिकल लिमा माअहुम, जो उनके पास है उसकी तस्दीक करती है, वकानु मिन कब, यानी कुरान ने इनकी हर बात की तस्दीक की जो दुरुस्त थी, इसके बावजूद इससे पहले यस्तफ्तिहूना अलल्लज़ीना कफरू, ये काफरों के मुकाबले में कहा करते थे कि एक नबी आने वाले हैं, जब वो आएंगे हम उनके साथ मिल के तुम्हारे साथ जंग करेंगे और तुम पे गलबा पाएंगे। जब वो नबी आ गए, फलम्मा जाअहुम, जब वो आ गए, मअरफू, उन्होंने पहचान भी लिया कि ये वही नबी हैं जिनका तस्करा हमारी किताबों में आता रहा है। कफरू भी, इन बदनसीबों ने उस नबी का भी इनकार कर दिया। उस नबी का नाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फिर अल्लाह फरमाते हैं, फलानतुल्लाहि अलल काफिरीन, जो भी इनकार करने वाला है उस पे अल्लाह की लानत है। और ये बात याद रखें, ये सिर्फ उसी पे नहीं, जो आज भी बेशुमार ऐसे लोग हैं जिनके सामने रसूलुल्लाह की बात पेश की जाती है, वो कहते हैं हम ये तो मानेंगे, रसूलुल्लाह की हदीस नहीं मानते। अलैयाज़ु बिल्लाह, ये भी लानती लोग हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर कुरान मानते हैं तो कुरान भी तो रसूलुल्लाह की जुबान से ही अल्लाह ने हमें बताया, तो ये क्या हुआ कि एक बात मान ली दूसरी का इनकार कर दिया। जिस तरह कुरान अल्लाह की तरफ से वही है, इसी तरह दीन के मामले में जितनी बातें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही वो अहादीस में आई, जिस तरह कुरान पे ईमान लाना लाजिम है, इसी तरह उन अहादीस को मानना भी लाजिम है। जिस तरह कुरान का इनकार कुफर है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का इनकार भी कुफर है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, बेसमश्तरो बिही अनफुसहुम, ये बहुत बुरा है सौदा जो उन्होंने किया अपनी जानों का। अन यकफुरू, उन्होंने कुफर किया, बिमा अंज़लल्लाह, जो अल्लाह ने उनकी तरफ नाजल किया था, बगयन, ये सरकशी करते हुए, अन युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फज़लिही अला मन यशा, अल्लाह उतारता है जिस पे अपना फजल चाहता है। इनकी मर्जी ये थी कि ये आखिरी नबी बनी इसराइल में से हो, लेकिन अल्लाह की मर्जी है, वो मालिकुल मुल्क है, वो खुद मुख्तार है, जिसको चाहते अता कर देते। 3000 नबियों से चैन ना आया, उन्हें कत्ल करते रहे, उनकी मुखालफत करते रहे, तो आज ये बात कहें कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इसराइल में से नहीं है तो इसलिए हम नहीं मानते, तो हजरत ईसा बनी इसराइल नहीं थे, हजरत यहया अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में से नहीं थे, क्या उन्हें क्यों कत्ल किया? अगर तुम्हारा मेयार यही है तो फिर अपने नबियों को तुमने उनकी मुखालफत की, उन्हें कत्ल किया, ये सिर्फ बहानेबाजी और हुज्जतबाजी है, ऐसी बात नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, अल्लाह अपने फजल से जिसको चाहता है अपने बंदों में से अता करता है। फबाऊ बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब, जब ये लौटेंगे अल्लाह के पास, इनके ऊपर गजब ही गजब होगा। वलिल काफिरीन अज़ाबुम मुहीन, और काफरों के लिए बहुत ही सख्त अजाब है। अल्लाह हमें कुफर की जिंदगी से महफूज रखे। अकूलु कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह।